तो फ्रेंड्स देख सकते हैं बारिश कितना हो रहा है, जम जम कर बारिश हो रहा है, देख सकते हो। और बारिश कहाँ कहाँ हो रहा है एक बार कमेंट करके जरूर बताइए। और ये देखिए बारिश अभी तेजी से बारिश हो रहा है, देख सकते हो आप सब। अभी जो बारिश आप सभी को देखने को मिल रहा है, बारिश हो रहा है आपका कोलकाता में नसीबपुर में, देख सकते हो आप सभी। कहाँ कहाँ बारिश हो रहा है कमेंट करके जरूर बताइए। और वीडियो कैसा लगा लाइक ठोकिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।